आज हम बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी लेकर आए हैं जो दिखने में तो खूबसूरत है ही, साथ ही खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी और ख़ास बात यह है कि बहुत ही कम पैसे में बहुत ही कम सामान में ये रेसिपी बनके तैयार होगी। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे हमने 250 ग्राम सूजी लिया हुआ है। अगर माप से देखेंगे तो ये 250 ग्राम सूजी है। तो इस मिठाई को बनाने के लिए आप बारीक या मोटी किसी भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसको मीडियम फ्लेम पे हम हल्का सा भून लेते हैं। हल्का सा ही इसे भूनना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। इसका कलर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, एकदम जैसे लाल हो जाता है ना वैसा नहीं करना। अब यहाँ पे हमने 1 कप लिया है डेसिकेटेड कोकोनट। तो डेसिकेटेड कोकोनट आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे छोटा कप 1 कप डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। तो बस इसको भी हम हल्का सा भून लेते हैं 1 से 2 मिनट के लिए, इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो ये सूजी और नारियल के बुरादे को ना बहुत ज़्यादा हमें भूनना नहीं था, केवल हल्का सा बस हमें भूनना है, इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। और यहाँ पे हमने 1 फुल ग्लास जो है दूध लिया हुआ है। तो ये दूध पहले से पका हुआ है और यहाँ पे आधी ग्लास दूध का इस्तेमाल हम और करेंगे। तो टोटल हमने इसमें 1.5 ग्लास दूध डाला है। तो अब इसमें हम चीनी डाल देते हैं। तो चीनी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो चीनी थोड़ा सा ज़्यादा डालें। तो बस इसको भी हम हल्का सा पका लेते हैं चीनी को। दूध पहले से ही पका हुआ है, आप इसमें फुल क्रीम वाला जो दूध होता है ना वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें अगर आप मलाई डाल देंगे तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया होगा। अब इसमें हम सूजी को ऐड कर देते हैं। तो सूजी को बहुत ही कम हमें भूनना है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो बस इसको लगातार चलाते हुए इसी में हम पका लेंगे सूजी को। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इस समय गैस का फ्लेम जो है आप लो रखिएगा, लो फ्लेम पे ही हमें सूजी को पकाना है इस दूध में। तो ये देखिए धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगता है और कढ़ाई को भी छोड़ने लगेगा। तो अभी इसको हमको पकाते रहना है। आप इसमें फ्लेवर भी ऐड कर सकते हैं, जैसे आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, इलायची पाउडर को ऐड कर सकते हैं। तो आपको इसमें जो भी पसंद हो। तो यहाँ पे हमें केवड़ा जल डाल रहे हैं, क्योंकि केवड़े जल से इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहें तो आप इसमें रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं, इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे इस मिठाई का फ्लेवर जो है 2 गुना हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमने सिर्फ केवड़े जल का ही इस्तेमाल किया हुआ है। तो ये देखिए अच्छे से ये डो जो है बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा थिक हो गया है और पैन को भी छोड़ने लगा है। तो अब इसको हम डालते हैं इसमें 1 चम्मच देसी घी। तो देसी घी हम इसलिए डाल रहे हैं, थोड़ी सी इसमें शाइनिंग आ जाएगी और जब इसको हम हाथ से बनाएंगे ना मिठाइयाँ तो बहुत ही अच्छे से ये सॉफ्ट मिठाई बन के रेडी होगी। तो बस देसी घी को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे हमने 2 प्लेटें ले ली हैं, क्योंकि इसको हम कलरफुल बना रहे हैं ना। तो आप इसमें जितने भी कलर का इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं, या विदाउट कलर आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं। ये मिठाई खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे हमने 2 कलर फूड कलर लिए हुए हैं, ऑरेंज और ग्रीन कलर का। तो इसमें थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे इसमें अच्छे से। तो इस कलरफुल मिठाई को आप रक्षाबंधन, होली, दीपावली, 26 जनवरी, 15 अगस्त कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। और स्पेशली बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि ये कलरफुल है, बच्चों को कलरफुल चीज़ें काफ़ी ज़्यादा पसंद होती हैं। तो ये देखिए अच्छे से ये डो रेडी हो चुका है। तो ये 3 कलर हो चुके हैं हमारे, वाइट, ग्रीन और ये ऑरेंज कलर। तो अब इसका थोड़ा थोड़ा सा पार्ट हम तोड़ेंगे, मतलब लोइयाँ इसकी। तो जैसे बॉल्स होती है ना उसी तरह हम बहुत छोटा छोटा सा इसका बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए इसी तरह हम सारे जो है तीनों कलर के बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। तो ध्यान रखिएगा इसकी बॉल्स ना थोड़ी छोटी छोटी बनाइएगा, क्योंकि तीनों को हम ऐड करके बनाएंगे तो मिठाई काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। तो ये देखिए सारी बॉल्स बना के हमने रेडी कर ली है। आप चाहें तो आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो सबसे पहले हमने ऑरेंज लिया, फिर वाइट कलर लिया और ग्रीन कलर। तो आप देख सकते हैं। तो बस इसको जो है अब दोनों हाथ से हथेलियों के बीच में रख के आप इसको जैसा शेप देना चाहें दे सकते हैं। तो बस इसको गोल गोल घुमाते रहें। और ये देखिए हमारी एक मिठाई बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसका कलर देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो आप इसको जैसा चाहें 2 कलर, 3 कलर या विदाउट कलर भी आप इसको बना सकते हैं। और बच्चों को तो ये आप देंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे, क्योंकि इसका कलर देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ये हमने तिरंगे के कलर का बनाया हुआ है। आपको जो पसंद हो, जैसा पसंद हो वैसी डिज़ाइन आप इसमें बना सकते हैं। तो ये देखिए अगर 3 को ऐसे रख के दबाएंगे ना तो इस तरह की डिज़ाइन बनेगी।
तो सारी मिठाइयों को हम इसी तरह बना के रेडी कर लेंगे। तो है ना इस मिठाई को बनाना बहुत ज़्यादा आसान, और इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है, और पैसे तो इसमें बहुत ही कम लगेंगे। और सारी चीज़ें हमारे घर में ही अवेलेबल होती हैं। सूजी तो सभी के घरों में होता है, दूध भी होता है, और इसमें अलग से हमने कुछ भी नहीं ऐड किया है। और यहाँ पे हमने थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ली हुई है, तो इसमें आप चाहे तो आप इसको टूटी फ्रूटी से इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं या किसी ड्राई फ्रूट से कर सकते हैं। आप इसमें एक एक पिस्ता के टुकड़े भी लगा सकते हैं, उससे भी ये मिठाई देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो ये लीजिए, हमारी ये मिठाई बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप इसका कलर देख सकते हैं, देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है ना, और बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। एक बार आप इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान है, बहुत ही कम पैसे में ये मिठाई बनके रेडी होगी, और खाने में इसका टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा लाजवाब है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा।